बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद तारक और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ख़ज़ाना सेहत। नाज़रीन, आज मैं आपके लिए खांसी का नुस्खा लेकर आया हूं। खांसी, हर आदमी कहता है कि मुझे खांसी है, वो ठीक नहीं होती। खांसी तार हो या खुशक, खांसी आपको मैं बताता हूं। खांसी के लिए घर में दवाई बनाएं, किधर जाने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। घर में बनाएं, इंशाल्लाह ताला आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। घर में बना कर रख लें, किसी भी टाइम में बच्चे बड़े सबको ज़रूरत पड़ती है। तो ये खांसी की दवाई बनाएं, इंशाल्लाह ताला आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। मतलब तकलीफ़ दे एक मर्ज़ है, जब खांसी लगती है तो इंसान की ये मतलब जो पसलियाँ हैं ये भी दर्द करने लगती है, पेट दर्द करना शुरू कर देता है, सर दर्द करना शुरू कर देता है। तो इंसान बहुत सारे अपने टोटके, मेडिसिन, दवाइयाँ, इंजेक्शन सब कुछ करता है, उसके बावजूद भी बाद खांसी आती है तो ऐसी होती है कि वो ठीक नहीं होती। तो मैं आपको एक बड़ा अच्छा और देसी नुस्खा लेकर आया हूँ, उसको आज़माएं, घर में बनाएं, इंशाल्लाह ताला आपकी बिल्कुल खांसी ठीक हो जाएगी। नाज़रीन, सबसे पहले जो इस खांसी के अंदर चीज़ इस्तेमाल होने वाली है वो है बरग बांसा। बांसा एक बूटी है, उसके फूल लेने हैं आपने सब्ज़ फूल, मतलब हरे थोड़े से हो जाए, सूखे ना हो। बरग फूल को कहते हैं, बांसा एक बूटी का नाम है। ये सब्ज़ आपने बूटी के फूल लेने हैं। बांसा ये बूटी के आपने फूल लेने हैं। फूल आप जितने मर्ज़ी ले सकते हैं, पाव ले सकते हैं, आधा किलो ले सकते हैं, जितने आपका दिल करे वो ले लें। और एक कपड़ा ले लें, उसको थोड़ा सा मोटा कपड़ा, जैसे तौलिया होता है, ऐसा कपड़ा ले लें। उसके अंदर आके उसको अच्छी तरह लपेट लें। गीला तौलिया को गीला कर लेना आपने। गीला करके निचोड़ के उसके अंदर वो फूल रख के उसको बंद करके उसके ऊपर मिट्टी लेकर ना, जो चिकनी मिट्टी होती है, उसके ऊपर लेप करना अच्छी तरीके से। वो एक गेंद सी बन जाएगी। उसको तंदूर जो जल रहा उसके नीचे दबा देना है, लकड़ी वाला तंदूर, उसके नीचे जो उसकी राख होती है उसके नीचे आपने उसको दबा देना है। 3-4 घंटों के बाद आपने उसको निकालना है। जब निकालेंगे तो मिट्टी देख लेना कि ऊपर वाली मिट्टी बिल्कुल सुरख हो गई हो, खुशक हो गई हो, सुरख हो गई हो, सूख गई हो, वो आपने निकाल के मिट्टी उतार देनी। वो तौलिए का कपड़ा भी उतार देना। अंदर से जो पत्ते निकलेंगे उसको आपने किसी चीज़ के अंदर आके निचोड़ना है, काफ़ी ज़्यादा निचोड़ना है। निचोड़ के उसमें से जो पानी निकलेगा वो किसी अच्छी शीशी में बंद करके रख लेना। पानी उसका, उन पत्तों का पानी, वो आपने बंद कर रख लेना है। और जिसको भी खांसी हो, 6 माशा पानी, 3 माशा शहद, खालिस शहद हो, ये शॉप वाला शहद नहीं, किधर से खालिस मिल जाए। 3 माशा शहद, 6 माशा वो पानी मिक्स करके और सुबह शाम उसको खिला दें। सुबह और शाम 2 टाइम 6 माशा वो पानी, पत्तों का जो निचोड़ा हुआ पानी है वो, और 3 माशा उसमें शहद डाला होगा, वो आप उनको सुबह शाम 2 टाइम खिलाएंगे। और ताज़ा पानी के साथ देना है। नीम गर्म पानी या ताज़ा पानी, ठंडा पानी, फ्रीज़ पानी तो देना ही नहीं ना उसको। इसको तो मतलब आपको पता ही है ना कि जो खांसी वाले होते हैं इसको ठंडा पानी देना ही चाहिए। और ये आइसक्रीम, ये कुल्फियाँ जो खाते हैं, ये चीज़ें नहीं देनी चाहिए। नीम गर्म पानी दें और इंशाल्लाह ताला आप चंद दिन में खांसी का नामो निशान तक नहीं होगा। इंशाल्लाह ताला दोबारा खांसी भी नहीं होगी। आप इसको आज़मा के देखें। खट्टी चीज़ों से आपने परहेज़ करना है। परहेज़ आपने खट्टी चीज़ों, तेल वाली चीज़ों से या मतलब घी मक्खन से ये ज़रा परहेज़ करना है। और मुर्गे का शोरबा, बकरी का गोश्त का शोरबा और दाल मूंग या पालक भी आप ये दे सकते हैं। ये ज़्यादा दें, इंशाल्लाह ताला चंद दिनों के अंदर खांसी का नामो निशान तक नहीं रहेगा। ये खांसी का बहुत अच्छा नुस्खा है। खांसी खुशक हो या तर हो, ये दोनों के लिए फ़ायदेमंद है। तो नाज़रीन, मैं जो भी नुस्खा बताता हूँ मैं अच्छे तरीके से समझा देता हूँ। फिर भी अगर किसी को समझ नहीं आती तो मुझे इनबॉक्स में वो मुझसे कॉल मैसेज करके पूछ सकता है, और व्हाट्सएप पे मुझे वो कॉल करके व्हाट्सएप पे भी पूछ सकता है। तो नाज़रीन, ये बड़ा अच्छा नुस्खा है। कापी पेंसिल लेकर नोट करके अपने पास रख लें। मेरी रोज़ाना आपको वीडियो मिलती रहेगी। मेरा चैनल जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और बेल भी दबा लें, ताकि हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त बार आसानी मिल सके। तो नाज़रीन, वीडियो लंबी होती जाएगी, तो आज के लिए तो इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो लेकर एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।